ਰਾਹੁਲ ਬੋਸ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਕੇਸਰੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਪਿਆਰ ਔਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਵਿਤਾ ਰਲਨ, ਅਪਾਰ ਸ਼ਕਤੀ ਖੁਰਾਨਾ, ਇਸ਼ਵਾਕ ਸਿੰਘ, ਰਾਹੁਲ ਬੋਸ, ਅਤੁਲ ਸਭਰਵਾਲ ਐਂਡ Z5 ਵੱਲੋਂ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋਅ। ਮੈਮ, ਨਾਓ ਯੂ ਕੈਨ ਟੇਕ ਓਵਰ। ਬਿਲਕੁਲ, ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਬਸ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ, ਬਾਕੀ ਆਪਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ। 13 ਸਪਟੈਂਬਰ Z5 ਬਰਲਿਨ ਦੇਖਣਾ ਮਤ ਭੁਲੇਗਾ। ਸਪਾਈ ਥ੍ਰਿਲਰ ਫਿਲਮ ਜੋ ਕਿ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਪਾਰ ਸੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਗਲਾ ਥੋੜਾ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਪਲੀਜ਼ ਅੱਛਾ ਸਾ ਇੰਟਰੋ ਕਰ ਦਿਓ ਐਂਡ ਵੈਲ ਡਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਥਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਰਲਿਨ ਕੋ ਬਰਨਾਲਾ ਨਾ ਬੋਲ ਦਿੱਤੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਥਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਬਰਨਾਲਾ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਓਕੇ, ਆਫ ਕੋਰਸ ਬਰਲਿਨ 13 ਸਪਟੈਂਬਰ Z5। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਬਰਲਿਨ Z5 ਅੱਜ ਸਭ ਜਿੰਨੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸਭ ਕੋ ਆਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਅੱਜ ਸਭ ਨੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਬਰਲਿਨ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਸਭ ਕੀ ਐਕਟਿੰਗ ਸਕਿਲਸ ਦੇਖ ਹੀ ਲਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਅਤੁਲ ਸਭਰਵਾਲ ਸੇ, ਦ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਆਫ ਦ ਫਿਲਮ। ਆਈ ਲਵ ਦ ਫਿਲਮ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੀਆ ਫਿਲਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਪੂਰਾ ਸਪਾਈ ਥ੍ਰਿਲਰ, ਮਤਲਬ ਮਜ਼ਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫਿਲਮ ਦੇਖ ਕੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਨਾਓ, ਇੱਕ ਰਾਹੁਲ ਕਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਮੈਨੇ ਦੇਖਾ ਥਾ ਜਹਾਂ ਰਾਹੁਲ ਨੇ ਬੋਲਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਫਿਲਮ ਅੱਛੀ ਹੈ ਤੋ ਐਕਟਰਸ ਕੋ ਨਹੀਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਕੋ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਚਾਹੀਏ। ਤੋ ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਅਤੁਲ ਜੀ ਕੋ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿਓ ਅਤੁਲ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਜੌਬ, ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਇਆ। ਲੈ ਲਿਆ ਜੀ, ਪੂਰਾ ਹੀ ਲੈ ਲਿਆ। ਐਂਡ ਸਿਰਫ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨਹੀਂ, ਰਾਈਟਰ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸਕੇ। ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਮਤਲਬ ਦਾ ਛੋੜਿਆ ਤਾਂ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ। ਅਤੁਲ, ਆਪ ਸੇ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਕਿਆ ਐਸਾ ਲਗਾ ਕਿ ਬਰਲਿਨ ਕਿਉਂ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੋ ਆਡੀਅੰਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਵਾਈ ਅ ਫਿਲਮ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਮੇਡ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਐਸਾ ਬਹੁਤ ਸੀ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕੇ ਲਈ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਕੁਝ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਉਹ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਹਮ ਐਜ਼ ਅ ਸਟੋਰੀ ਟੈਲਰ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਤੇ ਕਿ ਕੌਣ ਸੀ ਕਹਾਣੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਆਪਕੋ ਜੋ ਛੂ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪ 10 ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਜਿਸਮੇ ਸੇ ਇੱਕ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੋ ਇਹ ਹੈ। ਅਗਰ ਆਪ ਪੁੱਛੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਮੇ ਮੇਰੇ ਮੁਝੇ ਕਿਆ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਹੈ, ਤੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਲਾਈਕ ਆਲ ਗੁੱਡ ਸਟੋਰੀਜ਼, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਐਨ ਅੰਡਰਡੋਗ ਸਟੋਰੀ, ਐਨ ਅੰਡਰਡੋਗ ਪਿਟਡ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਪਾਵਰਸ ਦੈਟ ਹੀ ਕੈਨੋਟ ਫਾਈਟ, ਇਟਸ ਅ ਮਿਸਮੈਚ ਐਂਡ ਦੈਟ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੀ। ਹਮਨੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਵੋ ਕਿ ਜਿਸ ਮੇ ਹੀਰੋ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਸੀ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵੋ ਮਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇਗਾ ਤੋ ਆਪਕੇ ਬਾਊਂਸਰ, ਡਰਾਈਵਰ, ਸਰਵੈਂਟ ਸੇ ਲੇਕਰ ਆਪਕੋ ਮਾਰ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ। ਆਪ ਉਸਕਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਜੈਸੇ ਯੇ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਕੀ ਗਾੜੀ ਕਾ ਟਾਇਰ ਵੀ ਉੜ ਜਾਏਂਗੇ ਉਸਕੇ ਮੁੱਕੇ ਕੇ ਆਗੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਹੋਤੀ ਹੈ ਵੋ ਜੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿਸ ਮੇ ਹਮਾਰੀ ਸਾਰੀ ਅੱਛੀ ਫਿਲਮਾਂ ਆਤੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਸ਼ੋਲੇ ਵੀ ਹੋ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਐਕਸ਼ਨ ਇੰਟਰਟੇਨਰ ਫਿਲਮ, ਬਟ ਉਨ ਗੱਬਰ ਸਿੰਘ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੋ ਤੀਨ ਲੋਕ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕਮ ਹੀ ਥੇ, ਤੋ ਉਨਕੋ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਫਾਈਟ ਕਰਨੀ ਪੜੀ ਜਿਸ ਮੇ ਸੇ ਇੱਕ ਮਰਾ ਵੀ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟਸ ਵਟ ਮਾਈ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਆਲਵੇਜ਼ ਇਜ਼ ਟੂ ਟੈਲ ਐਨ ਅੰਡਰਡੋਗ ਸਟੋਰੀ ਹੂਜ਼ ਪਿਟਡ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਪਾਵਰਸ ਦੈਟ ਆਰ ਪਾਵਰਫੁਲ ਦੈਨ ਹਿਮ। ਰਾਹੁਲ, ਆਪ ਸੇ ਮਿਲ ਕਰ ਤੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਆਪਕੇ ਜਿਤਨੇ ਕਿਰਦਾਰ ਹਮਨੇ ਦੇਖੇ ਹੈ, ਝਨਕਾਰ ਬੀਟਸ ਮੇ ਜੋ ਆਪਕਾ ਕਿਰਦਾਰ ਥਾ, ਯਾ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਕੇ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਮੇ ਮੁਝੇ ਆਪਕਾ ਕਿਰਦਾਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਹਮੇ ਮਿਲ ਕੇ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਸਿਰਫ ਰਾਹੁਲ ਕੋ ਮਿਲ ਕੇ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵੋ ਔਰ ਲੰਬੇ ਟਾਈਮ ਸੇ ਜਾਣਤੇ ਨਾ ਰਾਹੁਲ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਹਮੇ ਤਕਲੀਫ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹਮੇ ਖੁਦ ਵੀ ਰਾਹੁਲ ਕੋ ਮਿਲ ਕੇ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਹਾਂ, ਔਰ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇਰ ਆਰ ਸ਼ਾਰਟ ਫਲਿੰਗਸ। ਯਾ, ਆਪਕਾ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਕੀ ਹੈ? ਆਪਕੇ ਸਾਥ, ਹਾਂ, we'll have to meet in court. Okay. Achha, Rahul, divorce. Ek kirdaar aur bolna bhul gayi, Manav ji. Wah, dil dhadakne do ji. Aapke sath jitne kirdaar maine bataye ab tak, sabse lamba kirdaar aapki personality ke sath logo ne zyada lambe samay tak kaun sa raha? Mere real life personality se sabse kareeb kaun sa role hai, ya pooch rahe ki logo ne sabse zyada ਵਕਤ ਕੇ ਲਿਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਖਿਆ, ਲੋਗੋ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਦ ਕੀਆ ਕਿ ਮਿਸਟਰ ਮਿਸਿਸ ਆਇਰ। ਓਕੇ, ਇਨ ਫੈਕਟ ਦੀ ਆਨਸਰ ਟੂ ਬੋਥ ਦ ਕੁਐਸਚਨਸ ਇਜ਼ ਮਿਸਟਰ ਮਿਸਿਸ ਆਇਰ। ਰੀਅਲੀ? ਅੱਛਾ, ਮਾਨਵ ਕਿਰਦਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੀ ਹਾਂ। ਮਿਸਿਸ ਆਇਰ ਕੌਣ ਸੇ ਸਦੀ ਮੇ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਹੈ ਮਿਸਟਰ ਮਿਸਿਸ ਆਇਰ, ਦੇਖੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਲਵਡ ਯੋਰ ਰੋਲ ਇਨ ਦੈਟ ਫਿਲਮ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਮਾਨਵ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਐਸਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਆਪਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਅਭੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਮੇ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਆਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਦੀ ਹੋਗੀ, ਮੈਂ ਆਜ ਵੀ ਕਾਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਔਰ ਮੁਝੇ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਸੇ ਪੁੱਛਨੇ ਕੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੋ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤੇ, ਜੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਵੋ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਆਈ ਲਵਡ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਹੇਟਡ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਯੂ ਟਰਨ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਵਟ ਕੈਨ ਯੂ ਡੂ? ਬਟ ਬੋਸੀ ਇਨ ਦਿਸ ਆਲਸੋ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਨ ਬਰਲਿਨ ਐਜ਼ ਵੈਲ, I mean, we love you so much because we hated you so much, you know. I mean, after watching the film, yeah, the film hasn't yet released and you've already decided to tell the people that they'll hate me. No, this is your strategy to get more supporters, followers, lovers for yourself. Memes.
against me. It's not fair. Memes. अच्छा बर्लिन के बाद लोगों का नहीं नहीं अब ये टेंस मोमेंट है. You want to give it a moment, Ishwak? It's a tense moment, right? You can feel the tension. I do. Let's settle it down. बर्लिन के बाद लोगों का किस तरह का रिस्पांस आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? लोग आपके किरदार से कितना रिलेट करेंगे, कितना पसंद करेंगे? अब मुझसे पूछ रहे हैं, इनसे पूछिए ना. I'll answer. Ask these boys. अरे नहीं, अगर परमिशन मिली है. Let's start with Ishwak. चलो इश्वाक, तो आई थिंक पूरे कैरेक्टर में, जैसे फिल्म में आपकी कोई लाइन नहीं है, मेरे ख्याल से आप यू विल मेक श्योर कि इंटरव्यू में भी आपकी कोई लाइन नहीं है. जितने इंटरव्यूज मैंने आपके पहले देखे हैं, यू आर सो क्वाइट. ये एक्चुअली में शांत बच्चा है या नहीं? नहीं, बिल्कुल शांत नहीं है. हम एले गए फिल्म फेस्टिवल में. नहीं नहीं, मेरे से अगर आप सवाल पूछोगे तो मैं आंसर करूँगा. I don't believe in speaking out of turn. So जब आप मेरी, जब मेरी बारी आएगी तो मैं बोलूँगा. नहीं, अब आपकी बारी. चलिए अब आप इसे शुरू करते हैं. आपका जो किरदार है इसमें आपका एक भी डायलॉग नहीं है फिल्म में. सो व्हाट मेड यू से यस टू द फिल्म जब आपको पता चला कि इसमें सिर्फ एक्सप्रेशंस हैं और सिर्फ आपको साइन लैंग्वेज जो है वही करना है और आपको कुछ कहना नहीं है? सो किस तरह से अपने आप को कन्विंस किया? नहीं, आई थिंक इफ यू आस्क एनी एक्टर, ही विल फाइंड अ लॉट ऑफ मेरिट इन समथिंग लाइक दिस, इन अ पार्ट लाइक दिस, टू से यस टू इट. Because it is a big challenge, and I said this in the previous interview as well. It's not like he's handicapped. So, जैसे कि मतलब इसमें एक कोई भी आप nationality के लोग के आदमी के पास जाएँ तो वो उसका एक pride feel करता है वो अपनी भाषा बोलने में. सो एक डेफ आदमी भी अपनी जो साइन लैंग्वेज होती है वो उनको नेचुरली वही आती है. तो मतलब उनको ऐसे नहीं लगता कि यार काश हम बोल पाते. राइट. तो अगर आप किसी से इंटरेक्ट करेंगे तो ये नहीं कहेगा कि मैं इसकी भाषा सीखूं, मैं बोल सकूं. वो चाहेंगे कि आप साइन सीखो. तो वो चीज़ समझनी ज़रूरी है. शुरू में मैं नहीं जानता था, बट जैसे मैंने इस कैरेक्टर को एक्सप्लोर करना शुरू किया, डेफ कम्युनिटी के लोगों से बातचीत की, उनके जो जो कम्युनिटी से बड़े ग्रास रूट लेवल पे जुड़ के काम करते हैं, तो मुझे सारी बातें उसकी नुआन से समझ आई. तो यही एक्साइटमेंट थी कि वो क्या होता है, किस तरह से उनकी क्राइसिस क्या है इस कम्युनिटी की, वो सारी क्या चीज़ें हैं जो इस जिसको मैं रिलेट कर पाऊँगा, और हम कैसे कैसे हमारी कहानी से वो चीज़ें जुड़ती हैं. So it's a very very challenging role, or thanks to Atul sir that he thought that I could pull it off. Or I think इस room में अभी सिर्फ अपार शक्ति को देखकर सबको पता चल जाएगा कि इनकी film खूब धूम मचा रही है, स्त्री 2 खूब praises मिल रहे हैं और आपके किरदार को खूब पसंद किया जा रहा है. So क्या ये उसी का look है, उसी popularity का, उसी fame का? नहीं नहीं, मैं तो बल्कि आज सबसे हम्बल कलर्स रूम में तो बहुत रंग बिरंगा रहता हूँ. सबसे ज्यादा पैसा अपार के पास है. Right. उसके गले पे देखिए एक मोती का जो माला है. मोती की माला. ये कहाँ से आया है अपार? ये तो राहुल सर ने गिफ्ट किया है मुझे. राहुल सर, आप गिफ्ट करते हैं इस तरह के पर्ल्स? अगर मैं उसे एक हार गिफ्ट करता तो इसमें आपके प्यार की हार होती. ओके, मैं पहले ना आपसे एक बात कहना चाहता हूँ. आपने इससे पहले एक सवाल पूछा कि व्हाट मेड इश्वाक सेड यस टू यू नो रोल जहाँ पे लाइन ही नहीं है. मैं अगर उस पर एक छोटी सी बात बोल सकता हूँ, एंड विच आई मीन यू नो फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट, एज अ को एक्टर, एज अ फ्रेंड, एज अ यूनिट, वी आर सिटिंग टुगेदर हियर, वी आर अ बिग हैप्पी फैमिली यू नो फॉर बर्लिन. आई थिंक फॉर मी एज एन ऑडियंस द बिगेस्ट टेक अवे यू नो व्हेन आई फिनिश वॉचिंग द फिल्म was Ashok, which is played by Ishwak, with utmost sincerity. And वो मुझे लगता है कि आजकल वैसे भी ना ये सीखना ज़रूरी है हर एक को. ये तो खैर फिर एक कैरेक्टर की बात थी कि चुप्पी में जो बातें कही जाती हैं ना, वो बातों में नहीं कही जा सकती हैं, वो शब्दों में नहीं बयान की जा सकती है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट ऑफ कोर्स दैट आल्सो हैज़ वेरी ब्यूटीफुल एंड वेरी हार्ड हिटिंग टूल ऑफ साइन लैंग्वेज अटैच टू इट. एंड आई थिंक व्हाट इश्वाक हैज़ डन इज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक, स्पेशली आफ्टर रॉकेट बॉयज. पाजी मैंने व्हेन सर टोल्ड मी आल्सो दैट यू नो यू आर डूइंग दिस पार्ट,
एंड चाहे वो चाहे कहानी मैं बता रहा हूँ लेकिन वो कहानी मैं इसकी बता बट नो ऑल्सो लेट मी प्लीज ऐड दैट अपार का दिल बहुत बड़ा है जो उसने कहा है वो फिर शब्द से एवरी वर्ड इज ट्रू सच है लेकिन अपार इज ऑल्सो बींग वेरी वेरी मॉडेस्ट माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ऑल्सो दैट अपार का काम भी बहुत बहुत बढ़िया काम है वेरी वेरी सेंसिटिव वेरी लेयर्ड it's a fine performance both the boys it's a fine performances and apar apne aap apne bare mein kaise bol sakta hai to I think meri zimmedari hai and I think it's about time that I also speak on this because you know it's like jo aap ek performance dekhte ho agar aapko koi performance aapko aapke dil ko chhu rahi hai aur aapko pasand aa rahi hai kahin na kahin वो उसका बहुत ज़्यादा क्रेडिट ऑफ़ कोर्स राइटिंग डायरेक्शन में जाता है एक्टर का की अपनी चीज़ें होती हैं लेकिन इट्स ऑल्सो अ रिफ्लेक्शन ऑफ योर को एक्टर सो यू नो वॉट यू आर सेइंग इफ इफ आई वॉज एबल टू डू थिंग्स इज बिकॉज इट वॉज अ एक्सचेंज ऑफ एनर्जी एंड वॉट आई वॉज गेटिंग फ्रॉम हिम लॉट ऑफ दैट इज लाइक क्योंकि कई बार क्या होता है वरना अदरवाइज इट बिकम्स टेक्निकल आप कर कुछ चीज़ें होती हैं आप करते हो बट टू रियली टेक इट टू यू नो मेक एन ऑनेस्ट परफॉर्मेंस इट्स ओनली दैट when you look at the co-actor and you get that energy oh, yeah, love you for that lekin main sharan main aapko ye baat bolna chahta hu ki this is the give and take a unit should have this is the give and take of energies actors should have on the camera off the camera that is how film team se hi banti hai ek insaan bana hi nahi sakta so yeah अतुल सर इतनी अच्छी टीम मिली हुई है आपको और इतना प्यार है आपस में एक्टर्स में हाउ वाज इट ऑन द सेट व्हाइल शूटिंग कुछ एनेक्डोट्स अगर आप शेयर टॉप डाउन थिंग इट कम्स फ्रॉम द टॉप सो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है ना वो कैप्टन ऑफ द शिप ऐसे ही था सेट पे भी ओके लेकिन 90s का एरा दिखाया है तो मैं जानना चाहती हूँ वो उस बैकड्रॉप पे स्टोरी सेट करना द कॉस्ट्यूम्स एंड द सेट एंड एवरीथिंग हैज टू बी 90s का तो उसमें कुछ चैलेंजेस आए थे हाउ वाज दैट चैलेंजेस आते हैं बट फिल्म इंडस्ट्री में टेक्नीशियंस जो हैं वो परिपक्व हैं उस चीज़ के लिए अब चाहे वो आर्ट में हो चाहे कॉस्ट्यूम में हो बहुत समाने से और मेरी थोड़ी प्रैक्टिस भी हो गई थी मैं क्लास ऑफ 83 बना के आ रहा था जो 80s में सेट है सो और आपको अकेले तो करना नहीं होता कि आप खुद कपड़े बना रहे हैं और या सेट लगा रहे हैं नो आई मीन लाइक वी हैव वेरी टैलेंटेड टेक्नीशियंस इज़ व्हाट आई एम ट्राइंग टू पॉइंट एट हु कैन यू नो डायरेक्ट यू एंड मेक यू मूव इन द राइट डायरेक्शन सो टू से व्हाट द लुक इज नीड्स ऑफ दैट ईरा और उसके बाद थोड़ा काम रिसर्च कर देती है यू नो आप पुराने फोटोग्राफ्स देख सकते हैं अब इंटरनेट उपलब्ध है हम सबको आज के ज़माने में रिसर्च ईजी हो गई है तो वो सभी चीज़ें मिलकर अपना एक काम कर देती हैं तो चैलेंजिंग है क्योंकि खर्चा होता है पैसे वाइज चैलेंजिंग है या वो जगहें ढूंढने में वक्त लगता है बट इम्पॉसिबल नहीं है यू नो क्योंकि अच्छे टेक्नीशियंस अवेलेबल हैं मेरे लिए बहुत मुश्किल था क्योंकि मैं जेंजी का मेरी पैदाइश जेंजी जनरेशन का हूँ तो 90s में क्या हो रहा था इनको आईडिया नहीं था हू नोस गॉड लाइक इट वाज सो टोटली लाइक 19 वर्ष हुए आप 19 वर्षीय इट वाज लास्ट सेंचुरी ओ ड्यूड इट्स लाइक ही इज 2000 या 2004 तो अब आपकी उम्र क्या हो गई 20 अच्छा 21 दिस इज अ गुड क्वेश्चन गाइस गेस राहुल बोस एज वही तो 19 वर्षीय हैं ये हेलो हेलो कंपटीशन तो दे सकते हैं एक्चुअली यहां कोई एजेस नहीं है ऐसे नहीं है देखो उम्र उम्र की एक्टर्स एंड वैम्पायर्स डोंट एज गुड वन नहीं मैं बस यही कह रहा था कि मतलब लुक एट हिज फिटनेस लुक एट हिज अपील हिज करिश्मा ऑल दीस इयर्स आई मीन आई यू नो ही इज बीन लाइक द दिस एंड आई हैव you know had this fanboy moment with him so many times even That's my last true. day so I true. came went to his van and tab mari utti baat cheet thi but he sat me down gave me some you know like a, how an elder brother speaks to you know jo aap apne chote bhai ko bata de yaar aise karna chahiye ye wo and but really something that has stayed with me every word I remember what he said so bahut bata do fir hota hai वो फिर उसके लिए एक एपिसोड करना पड़ेगा पॉडकास्ट करना पड़ेगा इश्फाक इनका फिटनेस रूटीन कुछ आपको पता चला हो व्हाट काइंड ऑफ डाइट ही टेक्स एंड ऑल प्लीज शेयर कि हाउ कैन यू लुक सो यंग थ्री जनरेशंस ही हैज बीन रोमांसिंग सच ब्यूटीफुल वुमेन वाह यू नो सो आई वाज गेटिंग टू दैट नो वंडर यू लुक अप टू हिम सो मच सो दैट्स द रीजन एंड स्टिल द मोस्ट गॉर्जियस मैन इन द रूम तो क्या ये एज वेज की बात कहां से आ गई कविता जी
It's very simple. Plastic surgery twice a day after meals. और प्लास्टिक सर्जरी के पैसे ना हो तो फिर बदले देखो और क्या. किसी दोस्त के गले से मोती का हार निकाल के बेच के आपको मिल जाएंगे पैसे. ये है वो मोती का हार जिसको निकाल के पैसे मिल जाएंगे. अब तो अभी आपको फिलहाल आप पैसे दे सकते हो हमें. थ्री टू इज डूइंग रियली वेल. भाई ये पैसे मुझे नहीं मिले हैं जी. जो इतने पैसे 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 किए जा रहे हैं सब लोग, मेरी जेब में नहीं आए हैं ये पैसे. थ्री टू के सारे पैसे तो प्रोड्यूसर के पास जाएंगे ना. फारस गिविंग मी वन किडनी, ही इज गिविंग मी हाफ हिज लिवर. आई विल बी फाइन. ओ गॉड. राहुल क्विकली अब थोड़ा सीरियस क्वेश्चन. राहुल इतने साल हो गए फिल्म इंडस्ट्री में, आप जब भी कोई किरदार करते हैं इट इज़ वेरी एफर्टलेस. इट्स मतलब आप बिल्कुल उसमें घुस जाते हैं, बिल्कुल वैसा ही वही किरदार बन जाते हैं. व्हाट आई वांट टू नो इज़ व्हाट इज़ योर प्रोसेस ऑफ चूजिंग योर स्क्रिप्ट्स. हाउ डू यू चूज योर रोल्स विच आर सो एप्ट फॉर यू, बिकॉज ऑब्वियसली यू मेक देम लुक एप्ट. सीरियस आंसर, लाइक एनी ऑफ दीज बॉयज, स्टोरी, आपका किरदार, आपके को स्टार्स, स्क्रिप्ट, डायरेक्टर. ओके, स्क्रिप्ट, डायरेक्टर, को एक्टर्स, स्टोरी एंड योर रोल. इसमें रोल में मुझे सिर्फ एक चीज, चाहे वो लीड हो या ना हो, मैं सिर्फ पूछता हूं कि अगर ये किरदार इस फिल्म इस कहानी में नहीं होता, क्या ये कहानी वैसा होता कि नहीं. Would it miss something? Can you make Dil Dhadakne Do without Manav? Can you make Berlin without Sondhi? And if you can, then why do I want to do it? 5-6 baar mere career mein 50-52 films mein se maine aisa kiya hai. Wo alag reasons ke liye. Dost. Yeah. Cause bahut acha tha. Message was important. But otherwise, if you look at the choices of my films, without my character, even if it wasn't in the lead. Aur ek baar to motiyon ke haar ke liye bhi ki thi. Wo to haan. वो तो सबसे जरूरी है ना. विदाउट माई कैरेक्टर कुड द स्टोरी, विल द स्टोरी बी द सेम और विल इट डेफिनेटली बी डिफरेंट और सफर? देन आई से यस, देन आई विल. एंड अपार आपके लिए, आपका क्या प्रोसेस है, बिकॉज आपकी फिल्में हिट पे हिट जा रही हैं और पता नहीं 100 करोड़, 200 करोड़, कितना करोड़, 500 करोड़, 500 करोड़, बताओ. यार अगेन मैं सबको ये कहना चाहता हूँ, ये पैसे मेरी जेब में नहीं आ रहे जितना ज्यादा 500 करोड़. इट साउंड लाइक बच्चन साहब 500 करोड़. बट एनीवे, कमिंग बैक टू द पॉइंट, ये मेरा प्रोसेस राइट फ्रॉम द टाइम आई स्टार्टेड वर्किंग तब से ही रहा है कि सबसे पहले मुझे जिन इंसान के साथ मैं काम कर रहा हूँ, मुझे वहाँ पे वेवलेंथ क्लिक करनी, वहाँ पे मुझे एक अच्छे इंसान मिलना, हसमुख इंसान मिलना, बीट करेक्ट एक दूसरे के साथ होना, जहाँ ना कोई जलन, ईर्ष्या, कोई ऐसा कोई भी ऐसा भाव नहीं हो जिससे आप परेशान हो सेट पे. 99.9% ऑफ द टाइम सिंस द टाइम आई स्टार्ट वर्किंग, 20 साल की उम्र से लेके अब तक मैंने जितने भी अभी तक काम किए हैं, मेरा पहला प्रोसेस ये रहा है कि मैं एज इंडिविजुअल कनेक्ट कर पा रहा हूँ कि नहीं. ऑफकोर्स हैविंग सेड दैट, स्क्रिप्ट इज एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बट मेरे लिए उस राइटर डायरेक्टर का, एक्टर्स का, प्रोड्यूसर का अच्छा इंसान होना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितनी स्क्रिप्ट अच्छी होना. एंड सो दैट आई कैन हैव कम्फर्टेबल 2 months ऑन दोज सेट्स. देर इज अ रीजन वी से कि फैमिली बन जाती है वो 2 महीने में. अब उस 2 महीने में अगर मुझे फैमिली बन के रहना है किसी के साथ, तो मुझे वो लोग चाहिए जो अच्छे इंसान हो. एंड आई वुड लाइक टू बिलीव दैट मैं अपनी तरफ से एक अच्छा इंसान बन के रहता हूँ अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ. एंड आई जस्ट बिलीव इन दैट गिव एंड टेक. और अतुल सर, आपकी जो 2 एक्टर्स हैं उनके बीच में एक कॉमन चीज है जो मैंने अभी रिसर्च करते हुए चला. एक कॉमन चीज तो है दैट आप दोनों सेम सोसाइटी में रहते हैं, हां, सेम बिल्डिंग. और सेकंड वाली ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अतुल सर को बताने देते हैं ना, इनका बर्थडे सेम डेट पे है. व्हाट, वी बोथ आर 18 नवंबर. यू आर जोकिंग? नो वी आर. आई एम आल्सो 18 नवंबर. You planned this. We'll before. Have to postpone the film. Film should release on 18th of November and not 30th of September. Yeah. You knew my birthday. Bosi, the only time I can say, aap galat baat kar rahe ho. You are not 18th November. You are not 18th November. How do you also plan this? You all planned this. I'm on the 18th of November. Are you serious? You're not. Abhi Google kar sakte ho. It's crazy. You are 18th November. It's crazy. No, it can't be.
This is totally crazy. Guys, please check. No way. Abhi check kar lete hain. I mean, I can't believe it. I'm shouting. Rahul Bose DOP. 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 Wow. 27 जुलाई के 9 नंबर जरूर होंगे आप, लेकिन 18 नंबर और 9 नंबर नहीं है आप. चलिए जाते जाते पंजाब. He deserves an applause here for this. हाँ वैसे for his acting. ये इश्वाक ने थोड़ा कम बोला इस इंटरव्यू में. आप जरा पंजाबी में बोल देंगे कि ये फिल्म क्यों देखनी चाहिए लोगों को? फिल्म थोड़े दिल नू छू जाएगी. और अब ये रील्स वाली पंजाबी क्यों बोल रहे हो तुम? चलो दसो दसो हिंदी हिंदी में. चलो फिल्म थोड़े दिल नू छू जाएगी. ये फिल्म जो है वो बहुत ही दिल से बनाई गई है और आई थिंक आप सबको ये फिल्म देखनी चाहिए क्योंकि इसमें अपार शक्ति हैं. राहुल बोस हैं, द मास्टरफुल राइटर डायरेक्टर मिस्टर अतुल सबरवाल, और मैंने भी अवार्ड विनिंग अवार्ड दिल लगा के काम किया है. तो प्लीज़ हमारी फिल्म को देखिए और ऑन Z5 13 सितंबर बर्लिन. It's yours now. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you.